ये गीजर के एलिमेंट कैसा हाल कैसे हुआ ये बताते हैं आपको आगे। 6 महीने में अगला फ्लोर कंप्लीट करने का आज डे 33 है। गाइस गुड मॉर्निंग, मैं हूं मिस्टर से मिस्टर। अभी हम लोग को एक कंप्लेन आया है गीजर का, जो सीजन का पहला गीजर का कंप्लेन है। तो चलिए वहाँ विजिट करते हैं और चेक करते हैं क्या दिक्कत है गीजर में। तो फाइनली दोस्तों हम लोग कस्टमर के घर पहुंच चुके हैं। ये गीजर में कस्टमर का कहना है कि करंट आ रहा है बहुत। तो हम लोग लाइन दे के गीजर में चेक किए टेस्टर से, तो वाकई में बहुत तगड़ा करंट आ रहा है। तो आइए फटाफट इसको गीजर को नीचे उतारते हैं और चेक करते हैं क्या दिक्कत है। तो फाइनली दोस्तों गीजर को नीचे उतार के चेक किए तो इसका एलिमेंट शॉर्ट है। तो आइए फटाफट इसके एलिमेंट को खोल के देखते हैं। तो फाइनली दोस्तों इसके एलिमेंट को खोल लिए हैं। ये देख सकते हैं आप लोग एलिमेंट का क्या हाल है, पूरी बुरी तरीका से फट चुका है। तो एलिमेंट हमारे पास अभी है नहीं, तो आगे वीडियो में चेंज करके दिखाएंगे आपको एलिमेंट। तो वीडियो देखने के लिए थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।